हर दिन की भागदौड़ में हम अपनी सेहत को पीछे छोड़ देते हैं। बाहर का खाना, स्ट्रेस और गलत आदतें धीरे धीरे शरीर को कमजोर करने लगती हैं। लेकिन हमारी प्रकृति में हर समस्या का समाधान पहले से मौजूद है। ये जड़ी बूटियां सिर्फ पौधे नहीं, स्वस्थ जीवन की ताकत है। जब प्रकृति साथ हो तो हर दिन बेहतर बन जाता है। मायराला, हर दिन के लिए आयुर्वेदिक भरोसा।